2021 সালে পশ্চিমবঙ্গে নির্বাচনের ঠিক আগে রাজ্যে ক্রমবর্ধমান ফ্যাসিবাদী হিন্দুত্ব প্রচারের বিরুদ্ধে গড়ে ওঠে একুশের ডাক মানুষের দাবি নামে একটি সমষ্টি এবং অনলাইন প্ল্যাটফর্ম। নির্বাচনের পর গণতন্ত্র, বৈচিত্র্য, জনগণের অধিকার ও ন্যায় বিচারের আন্দোলনকে চালিয়ে যাবার জন্য গ্রুপটি কাজ করতে থাকে। সমাজের বিভিন্ন সংগ্রামের সঙ্গে যুক্ত সৃজনশীল ও সক্রিয় অংশগ্রহণকারী মানুষ এই প্ল্যাটফর্মে একসাথে কাজ করেন। এই বছর আমাদের দেশ স্বাধীনতার 75 বছর পূর্ণ করবে। এই উপলক্ষে একুশের ডাক মানুষের দাবির নিবেদন, 75-এর দেশ, লোকশিকাথার জলছবি, বিশিষ্ট বিশেষজ্ঞদের দ্বারা বক্তৃতার একটি সিরিজ। আজকে আমাদের আলোচনার বিষয় খাবার। ভারতীয় খাবার কাকে বলা হয়, তার কতটা ভারতীয়, তার কি ভারতীয়, সে কোথা থেকে এসছে আমাদের এই খাবার। আর আজকে আমাদের এই খাবারের গল্প শোনাবেন আমাদের বন্ধু, বিশিষ্ট অতিথি সোহেল হাশমি। সোহেল দিল্লির লোক, জেএনইউ এবং দিল্লি ইউনিভার্সিটিতে উনি লেখাপড়া করেছেন। পিএইচডি ছেড়ে দিয়ে সিপিআইএম এর ফুল টাইমার হিসেবে 10 বছর উনি মুটে মজুর, বস্তিতে থাকা মানুষ, অসংগঠিত শ্রমিক শ্রেণীর মানুষ তাদের সাথে কাজ করেছেন। সেখান থেকে পৌঁছে যান ইলেকট্রনিক মিডিয়ায় এবং সেখান থেকে বাচ্চাদের জন্য সৃজনশীল একটি শিক্ষা কেন্দ্র উনি চালান বহু বছর ধরে। এখন সোহেল নিজের মর্জির মালিক, ক্যামেরা নিয়ে ঘুরে বেড়ান, বেরিয়ে পড়েন, রান্না করতে ভালোবাসেন, রান্না সম্পর্কে বলতে ভালোবাসেন, খাবার সম্বন্ধে গল্প বলতে ভালোবাসেন। সোহেল সেহমত মানে সাফদার হাশমি মেমোরিয়াল ট্রাস্টের একজন প্রতিষ্ঠাতা ও ট্রাস্টি। ভাষা, সংস্কৃতি, ইতিহাস, সাম্প্রদায়িকতা নিয়ে সোহেল লেখেন, কথা বলেন আর তথ্যচিত্র বানান। সেই সোহেল হাশমি আজকে আমাদের বলবেন খাবার নিয়ে। হামারি খানো কে বিরাসত কিতনি পুরানি কিতনি নেই, আমাদের খাবারের ঐতিহ্য কতটা প্রাচীন কতটা নবীন। তো দোস্তো, মুঝে বহুত খুশি হয় কি মুঝে ইস লেকচার সিরিজ মে আপ লোগোঁ সে বাতচিত করনে কে লিয়ে ইনভাইট কিয়া গিয়া হ্যায়। আর মে জিস বিষয় পর, জিস টপিক কে উপর, জিস সাবজেক্ট পে বাত করুঙ্গা, ও ইয়ে হ্যায় কি হামারা জো হামারা খানে কি জো বিরাসত হ্যায়, জো পরম্পরা হ্যায়, ও কিতনি পুরানি হ্যায়, কিতনি নই হ্যায়, জো কুছ হাম খানা, জো জো ভি চিজে হাম খাতে হ্যায়, ও কহাঁ কহাঁ সে আই হ্যায়, ক্যাসে আই হ্যায়। আর মানে ইস সওয়াল কে উপর সোচনা ইসলিয়ে এক উস ওয়াক্ত শুরু কিয়া জব আজ সে কোই 10-15 সাল পহলে ইয়ে ধীরে ধীরে ইয়ে বাত হামারে মুলক মে বার বার কহি জানে লগি কে ইয়ে সমথিং অর দি আদার, কে ইয়ে হিন্দুস্তানি নই হ্যায়, ইয়ে বিদেশি হ্যায়, ইয়ে বাহার কা হ্যায়। और फिर उसकी हालत आज ये पहुंच गई है कि आप इस मुल्क की 12-13% आप पॉपुलेशन से आप कहते रहते हैं कि आप यहाँ से चले जाइए, बे ऑफ बंगाल में फेंकने की, किसी को गल्फ ऑफ अरेबिया में फेंकने की बातें रोज की जाती है। तो मैंने उस वक्त ये सोचना शुरू किया कि ये भारत, भारतीय होने की या किसी भी देश का होने की पहचान क्या होती है, वो कैसे डिटर्मिन होती है, और लोग अपने आप को जब किसी एरिया से, किसी देश से, किसी लोकेलिटी से आइडेंटिफाई करते हैं तो उसमें उसके मार्कर्स क्या होते हैं। और मैंने ये देखा कि अगर हम अपने देश से कहीं बाहर चले जाएं तो हमारा रहने सहने का तरीका बदल जाता है, हमारी भाषा बदल जाती है, हमारे कपड़े बदल जाते हैं, सिर्फ एक चीज हमारे पास बचती है जो हमारे घर के अंदर होती है, और वो है हमारा कनेक्शन अपने जन्मभूमि के खाने। तो हम अपने किचन में वो सारे मसाले, वो सारी दालें, वो सब कुछ इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं
और घरों के और अपने घर जैसा खाना पकाने की कोशिश करते हैं। तो ये एक बहुत डीप कनेक्ट होता है, तो हमारा खाना जिसको खाते हुए बड़े हुए हैं उसको हम आइडेंटिटी का हिस्सा समझते हैं, और अगर वो हमसे कट जाए तो हम वी फील लॉस्ट कि ये क्या हो गया, अब अपना खाना भी नहीं खा सकते। तो फिर मैंने इसके ऊपर थोड़ा इसको ढूंढने की, खालने की, सर्च करने की शुरू की, और फिर मैंने नतीजे पे पहुंचा जो बहुत ज्यादा कहते हैं बहुत ज्यादा सरप्राइजिंग नहीं है, क्योंकि खाना भी हमारे कल्चर का एक हिस्सा है, बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। और जिस तरह संस्कृति में कोई चीज ठहरी नहीं रहती, वो लगातार परिवर्तित होती है, उस तरह खाना भी परिवर्तित होता है। इस सवाल पे थोड़ा गौर करने की जरूरत इसलिए है कि आजकल हमको ये बताया जा रहा है कि हमारी एक प्राचीन संस्कृति थी, वो प्राचीन जो मानता है उसे प्राप्त करने के लिए हम कोशिश कर रहे हैं, और अब हम वो कर जिसे हिंदी में महिमा मंडन कहते हैं, जो अब पास्ट की एक बहुत रंगीन बहुत खूबसूरत तस्वीर पेश की जाती है, उसमें जैसे जात पात का जिक्र नहीं होता, ऊंच नीच का जिक्र नहीं होता, जिस तरीके से हम अपने पुराने समय में लगातार अपने देश की बहुत बड़ी आबादी को, आदिवासियों की आबादी थी उसको देखते थे, उसका जिक्र नहीं होता, वो सबको हमने एडिट कर दिया। हम बहुत एक सुंदर अतीत की कल्पना, एक ग्लोरियस पास्ट, उसकी बात करते रहते हैं, और ऐसा लगता है कि वो पास्ट जो था वो ही आइडियल था, हालांकि ऐसा है नहीं। अगर आपकी संस्कृति, आपका कल्चर, आपका ट्रेडिशन जीवित है, लिविंग है, जिंदा है, तो वो कॉन्स्टेंटली बदलेगा, ये एग्जिस्टेंस का प्रिंसिपल है, ये जीवन का सिद्धांत है, लगातार परिवर्तन। एक ही सिद्धांत है जिसमें एक ही लॉ है जिसमें कोई चेंज नहीं होता, वो है द लॉ ऑफ चेंज, एवरीथिंग कॉन्स्टेंटली चेंजेस, चेंज जहां खत्म हो जाता है वो चीजें मर जाती है। तो शुरू हुई कि हमारा प्राचीन, हमारे खाने की प्राचीन परंपरा क्या है, तो हमने कुछ खोजबीन करनी शुरू की, तो कुछ बहुत इंटरेस्टिंग चीजें हमारे सामने आई। जैसे अब बंगाल में बंगाली बिरयानी में आलू पड़ता है, और वो अगर आप किसी से पूछें कि बंगाली बिरयानी क्या होती है, तो उन्होंने कहा कि वो बताया जाएगा, तो उसमें आलू के साथ, आलू और गोश्त के साथ पड़ती है, और ये ट्रेडिशनल बंगाली बिरयानी। अभी प्रॉब्लम इसमें ये है कि आलू तो हिंदुस्तानी नहीं है, आलू तो पुर्तगाल से आया था, द पोर्चुगीज ब्रॉट इट टू इंडिया, और उन्होंने पहले उसको वेस्ट कोस्ट पे जहां उनकी कुछ कॉलोनीज बनी थी अकबर के टाइम से, 16th सेंचुरी से वहां उनकी कुछ कॉलोनीज बन गई थी, गोवा, दमन, दीव, वहां उन्होंने आलू की कुछ खेती करनी शुरू की, पर फॉर सम स्ट्रेंज रीजन वो बहुत ज्यादा पॉपुलर नहीं हुआ। जब ब्रिटिश हिंदुस्तान आए तो उन्होंने आलू को दोबारा रीइंट्रोड्यूस किया, और क्योंकि उनका हेडक्वार्टर कोलकाता था तो वहां से आलू इंट्रोड्यूस किया गया, और ये बहुत इंटरेस्टिंग है अगर आप आलू की जर्नी को फॉलो करें। वहां से उसने ट्रेवल किया अलोंग द फुटहिल्स ऑफ द हिमालयस, और वो शिमला तक गया, मसूरी गया,
और एक बहुत बड़ा सीड फार्म मसूरी के पास एक जगह है धनौल्टी, वहां लगा, और इवन नाउ ये वो मशहूर पोटेटो का सीड फार्म है। तो आलू हमारे खाने में 18 सेंचुरी में शामिल हुआ, उससे पहले आलू का कोई इस्तेमाल न सिर्फ बंगाल में नहीं था, बाकी जगह भी नहीं। अभी हिंदुस्तान भर के खानों में, इफ यू गो अब्रॉड, बाहर कोई आप बात करें, बाहर के लोग आते हैं तो वे कहते हैं कि वो कहेंगे कि इंडियन फूड इज वेरी हॉट, हॉट इन टर्म्स ऑफ उसमें मिर्च बहुत होती है। तो झाल ये आता है चिली से, बट चिली इज नॉट इंडियन, चिली भी पुर्तगीज हिंदुस्तान लेके आए थे और साउथ अमेरिका से आई थी, और इसको डिस्कवर किया पुर्तगीज ने नहीं किया, स्पेनिश ने डिस्कवर किया। कोलंबस निकला था स्पेन से कि हिंदुस्तान पहुंचने का एक छोटा रास्ता ढूंढे ताकि वो ब्लैक पेपर ला सके। उस वक्त तक यूरोप में ब्लैक पेपर से ज्यादा गर्म कोई मसाला नहीं था, कोई ज्यादा हॉट मसाला नहीं था, और ब्लैक पेपर वॉज क्रूशल फॉर प्रिजर्विंग मीट। तो वो हिंदुस्तान का एक ऑल्टरनेटिव रूट ढूंढने निकला था ताकि वो अरब्स को अवॉइड करके हिंदुस्तान पहुंच सके और यहां से काली मिर्च वो ले जा सके, ब्लैक पेपर जिसके ऊपर जब तक अरब्स की मोनोपोली थी। कोलंबस मेड अ मिस्टेक, ही रीच्ड साउथ अमेरिका, बहामास आइलैंड, एंड ही थॉट ही हैड रीच्ड इंडिया, और वहां वो काली मिर्च लेके ढूंढता फिर रहा था, उसको वो नहीं मिली, उसको मिला कैप्सिकम, वो उसे लेके वापस लौटा स्पेन, एंड ही वाज ट्राइंग टू कन्विंस दी क्वीन ऑफ स्पेन दैट दिस इज द एक्चुअल पेपर। बाद में स्पेन के लोग वहां गए उसी इलाके में साउथ अमेरिका में, और वहां से व्हेन दे वेंट इनलैंड एंड दे रीच्ड मेसो अमेरिका, जो मिडिल पार्ट है साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका के बीच है, वो है वहां पहुंचे, एंड दैट इज वेयर दे डिस्कवर्ड द चिली। और फिर उनके साथ ये चिली हिंदुस्तान पहुंची, एंड दे स्टार्टेड कल्टीवेटिंग इट ऑन इन देयर, वो जो उनकी बस्तियां थी गोवा वगैरह पर, वहां उन्होंने उसका कल्टीवेशन शुरू किया, लेकिन उसे खाते नहीं थे, वो उसको हेजेस में प्लांट करते थे बिकॉज ऑफ द कलरफुल फ्रूट। वहां से उनके घरों में जो मेड्स आती थी, उनके जो माली थे, उनके जो गार्ड्स थे, वो लोकल लोग थे, वो फिशिंग कम्युनिटी के लोग जो घाटी कहलाते हैं, उन्होंने पुर्तगालियों के घरों में काम करना शुरू किया, एंड इट इज दी थ्रू दी मेड्स एंड गार्डनर्स ऑफ द पोर्चुगीज दैट द चिली वाज इंट्रोड्यूस्ड इनटू इंडियन फूड। उन्होंने उनके जरिए, उनके थ्रू ये मराठों के खाने का हिस्सा बना, और जब मराठे हिंदुस्तान आए, नॉर्थ इंडिया में आए, दिल्ली आए, जब मराठों ने दिल्ली पर कब्जा किया इन द 18th सेंचुरी, मिड 18th सेंचुरी, तब चिली दिल्ली पहुंची और नॉर्थ इंडिया पहुंची। और ये मुझे इस बात का यकीन है कि किसी भी मुगल बादशाह ने, मुगल जिसे वो मुगलिया खाना कहते हैं, वो नहीं खाया था, बिकॉज जो मुगलिया खाना जिसको हम कहते हैं उसमें मिर्च बहुत होती है, उसमें मसाले बहुत होते हैं, और ये दोनों चीजें उस वक्त तक हिंदुस्तान में नहीं होती थी। ये कहा जाता है कि हमारे बहुत प्राचीन मसालों का बहुत प्राचीन ट्रेडिशन है वगैरह वगैरह, ये भी एग्जैजरेशन है।
इंडिया इज नोन फॉर टू स्पाइसेस, दो ही स्पाइसेस हैं जो बहुत लंबा ट्रेडिशन जिनके कल्टीवेशन का हिंदुस्तान में है, ब्लैक पेपर और ग्रीन कार्डमम। ये दोनों केरला में है और ब्लैक कार्डमम उसका इवन टुडे द बिगेस्ट प्रोड्यूसर इन इंडिया इज सिक्किम, एंड सिक्किम वॉज नॉट पार्ट ऑफ इंडिया टिल 1975 में हमने वहां जाकर उसको जोर जबरदस्ती अपने मुल्क का हिस्सा बना लिया था। तो बाकी जो सारे मसाले हम अपने खानों में डालते हैं, सिंस वी कम टू स्पाइसेस लेट मी फॉर अ व्हाइल, जितने मसाले हम अपने खानों में डालते हैं उनमें ज्यादातर मसाले उनका ओरिजिन हिंदुस्तान में नहीं है। जैसे हींग, ऑलमोस्ट हर खाने के में के साथ सांभर होता है जो अरहर की दाल में बनाया जाता है, वो बिना हींग के नहीं बन सकता। ये सब का सब इंपोर्ट होता है ईरान और अफगानिस्तान से। अभी पिछले 4 साल से हम कोशिश कर रहे हैं हींग पैदा होने लगेगी। एक तो स्पीति में एक्सपेरिमेंट हो रहा है और एक लद्दाख में हो रहा है। हींग का पौधा कोल्ड डेजर्ट में ग्रो करता है और वो ईरान के और अफगानिस्तान के कोल्ड डेजर्ट का प्लांट है, हिंदुस्तान में है ही नहीं। और आप में से बहुत सारे लोगों ने वो फिल्म देखी होगी काबुली वाला, तो ये अफगान ट्रेडर्स आया करते थे। और आप लोग कभी दिल्ली आए तो दिल्ली में जो बहुत बड़ा मार्केट होलसेल मार्केट ड्राई फ्रूट्स और नट्स का है, उसके पास एक इलाका है बल्ली मारान, वहां आज भी हर साल बहुत सारे पठान आते हैं और वो यही लेके आते हैं, ड्राई फ्रूट और हींग लेके आते हैं। तो उसके अलावा भी हम इम्पोर्ट करते हैं। तो अब ये दो चीजें जो हमारे खाने में बहुत क्रूशल हैं, मिर्च और हींग, पर और भी बहुत सारी चीजें जैसे सिनेमन है जिसको दालचीनी कहते हैं। इसकी कमाल की कहानी, ये एक्चुअली इंडोनेशिया के पास के कुछ आइलैंड्स में ये कल्टीवेट होती थी, तो वो वाइल्ड उगती थी और फिर लोगों ने उसके वो बिकॉज ऑफ इट्स जो फ्रेग्रेंस है उसको खानों में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। वहां से ये चाइना पहुंची और ये आप सबको पता होगा कि चाइना से सेंट्रल एशिया ट्रेड होती थी बहुत बड़ी, जिनजियांग जो एरिया है जिसे उस जमाने में उर्दू में पर्शियन में हिंदी में काशगर कहते थे, काशगर से कैरावैन चला करते थे और फिर वो हिंदुस्तान में आते थे हुंदर और खारदुंगला पार करके ले होते हुए और फिर वो व्हाट इज नाउ करेंटली पाकिस्तान और उसके बाद अफगानिस्तान और फिर ईरान और फिर वो सेंट्रल एशिया में जाया करते थे। इस रूट से ये जो सिनेमन थी जो इंडोनेशिया से चाइना पहुंची थी वो चाइना से सेंट्रल एशिया पहुंची और जब सेंट्रल एशियन उसको हिंदुस्तान लेके आए तो हमने उसका नाम दारल चीनी, उसका नाम हमने दालचीनी रख दिया। दालचीनी इज एक्चुअली ए करप्शन ऑफ द वर्ड दार अल चीनी, अल चीनी फ्रॉम चाइना, दार इज बार्क, द बार्क फ्रॉम चाइना। ये चाइना की बार्क है नहीं, लेकिन क्योंकि सेंट्रल एशियंस को और अरब स्पीकिंग लोगों को ये वहां से मिली थी तो दे थॉट इट हैज कम फ्रॉम चाइना और वो हिंदुस्तान आई और हमने उसको दालचीनी कहना शुरू कर दिया। एक और स्पाइस है जो हमारे खानों में बहुत क्रूशल है, लौंग, क्लोव। क्लोव का ओरिजिन इंडियन नहीं है एंड इनफैक्ट जो क्लोव के लौंग के पहले पेड़ जो नीलगिरी हिल्स में लगाए गए
वो ईस्ट इंडिया कंपनी ने लगाए थे, ये भी इंडोनेशिया के पास के उस इलाके के जो आर्चिपिलागो के जो आइलैंड्स हैं वहां से कहीं से हमारे पास आई थी। और भी बहुत सारी चीजें इन जगहों से आई हैं। बंगाली खाने में पोस्तो का बहुत इस्तेमाल होता है, जो ओपियम सीड्स हैं, तो वो उनको बॉयल करके बेचा जाता है ताकि आप उससे इल्लीगल खेती ना कर सकें। तो लेकिन वो ग्रेवीज को थिक करने के लिए बहुत इस्तेमाल किए जाते हैं। तो ओपियम का जो प्लांट है वो इज नॉट नेटिव टू इंडिया, अब हिंदुस्तान में आ गया है बहुत साल से, लेकिन ओरिजिनली द प्लांट इज नॉट नेटिव टू इंडिया। कुमड़ा, पंपकिन जिसे सीताफल भी कहते हैं नॉर्थ इंडिया में, ये हमारे पास साउथ अमेरिका से आया है, पेरू से, हिंदुस्तान का नहीं है। दिस आई डिस्कवर्ड व्हेन आई वाज रीडिंग अप समवेयर एंड आई केम अक्रॉस दिस इंफॉर्मेशन। और फिर मैंने सोचा कि अगर ये बिग गोट इंडियन नहीं है तो हमारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स कैसे बने होंगे, पहले कैसे बनते थे, कितने पुराने हैं। तो हमारे एक दोस्त थे, वो हिस्ट्री के प्रोफेसर थे, प्रोफेसर वासुदेव चटर्जी, और हमारे पड़ोसी थे, तो मैंने उनसे पूछा। वो खुद भी सितार बजाते थे, पंडित रविशंकर के एक डिसाइपल से उन्होंने सितार बजाना सीखा था। तो मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि नहीं, सितार कोई पुराना इंस्ट्रूमेंट नहीं है, और 18 सेंचुरी में प्रोबेबली ये इंस्ट्रूमेंट क्रिएट हुआ। तो एंड ही सेड सर्टेनली 17 सेंचुरी तक इस नाम का कोई इंस्ट्रूमेंट है ही नहीं। आईने अकबरी में जो म्यूजिकल, वो जो अकबर के टाइम में जो उसकी बायोग्राफी और दूसरे डॉक्यूमेंट्स हैं, उनमें म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स की एक लिस्ट है, उसमें सितार का कहीं नाम नहीं। तो फिर मैंने पूछा कि ये रुद्र वीणा, सरस्वती वीणा, इनके ये तूंबे, वो रेजोनेंट बॉक्सेस कैसे बनते थे। तो उन्होंने बताया कि पेड़ों के ट्रंक्स को हॉलो करके उनको बनाया करते थे। और फिर मैं नेशनल म्यूजियम गया और मैंने देखा कि वहां जितने पुराने हमारे हिस्टोरिकली पुराने जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, उन सब के तूंबे लकड़ी के पेड़ों के ट्रंक्स को हॉलो करके उससे बनाए जाते थे। तो ये सिर्फ हमारे खाने का ही इससे संबंध नहीं है, हमारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स की जो शक्ल आज है वो भी इससे प्रभावित हुई कि बाहर से क्या क्या चीजें हमारे यहाँ आ रही थी। तो वन कैन गो ऑन दिस, मैं कुछ चीजों की लिस्ट आपको सुना के फिर मैं इसी टॉक के एक अगले सेक्शन दूंगा। तो गुआवा हिंदुस्तानी नहीं है, कस्टर्ड एप्पल हिंदुस्तानी नहीं है, ये दोनों साउथ अमेरिका से आए। चीकू हिंदुस्तानी नहीं है, लीची आप जानते हैं हिंदुस्तानी नहीं है, मस्क मेलन, वाटर मेलन, ये हिंदुस्तानी नहीं है, और इनको हिंदुस्तान में इंट्रोड्यूस किया बाबर ने। अब आजकल बाबर को और तमाम चीजों के लिए याद किया जाता है, पर इसका जिक्र हम नहीं करते। सेब, अनार, आलू बुखारा, प्लम्स, खुबानी, एप्रिकॉट्स, ये सब बाबर ने और उसके बाद दूसरे मुगलों ने हिंदुस्तान में इंट्रोड्यूस किए। अब मुझे आई डोंट नो अबाउट बंगाल, लेकिन दिल्ली वेयर आई स्पेंट मोस्ट ऑफ माय लाइफ एंड शुरू के बचपन के कुछ साल जब हम अलीगढ़ में थे, तो वहां अनार जब बिकते थे कंधार के अनार के नाम पे बिका करते थे, और ग्रेप्स हमेशा चमन के अंगूर के नाम पे बिका करते थे।
कंधार और चमन दोनों अफगानिस्तान में। तो आज भी अगर आप सब्जी मंडी में किसी पुराने मार्केट में जाएं तो वो आपसे कहता है ये कंधारी अनार है और ये अंगूर अनार के, ये चमन के अंगूर है। नाशपाती पेयर्स वो हिंदुस्तानी नहीं है, वो भी फ्रॉम अक्रॉस द काराकोरम हमारे पास आई। एप्पल बाद में री इंट्रोड्यूस किया ब्रिटिश ने भी, वो एक एक वो है वेव जो यूरोपियंस लेके आए, उससे पहले सेंट्रल एशिया से हमारे पास ये खाने आए थे। तो अगर आप इन सबको निकाल दें, भिंडी फॉर एग्जांपल, भिंडी का ओरिजिनल नाम ओकरा है और ये अफ्रीका से आई है। शिमला मिर्च हैज नथिंग टू डू विद शिमला, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू कि वो साउथ अमेरिका से आई थी। राजमा किडनी बीन्स साउथ अमेरिका से आई, हिंदुस्तानी नहीं। बंगाल का खाने का बड़ा हिस्सा की कुकिंग में मस्टर्ड ऑयल यूज होता है। मस्टर्ड ओरिजिनली इंडियन नहीं है, वो कब आया इज अ डिफरेंट इशू, मतलब वो हजारों साल पहले आ सकता है, आया हो सकता है आया हो, लेकिन वो जो फर्स्ट माइग्रेंट्स हिंदुस्तान आए थे अबाउट 60,000 ईयर्स अगो, जो साउथ अमेरिका से जो पहली ह्यूमन की मूवमेंट हुई थी और वो 60 साल पहले हिंदुस्तान ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड पहुंच गए थे, मुमकिन है वो लोग लेके आए हों, मुमकिन है उसके बाद जो आने वाले कोई लेके आए हों, बट ओरिजिनली ये इंडियन नहीं है। मस्टर्ड निकाल दीजिए बंगाली खाने का क्या होगा। और इसके साथ वो सवाल भी जुड़ा हुआ है कि आप कब लाइन खींचेंगे, किस वक्त तक आने वाली चीजें वेलकम है और उसके बाद आने वाली चीजें क्यों रोकी जाएगी। तो खाने में जिसको हम हिंदुस्तानी कह रहे हैं और जिसको हम अहिंदुस्तानी गैर हिंदुस्तानी नॉन इंडियन कह रहे हैं, इसमें आप डिवाइड कहां करेंगे। फॉर एग्जाम्पल शुगर केन का कल्टीवेशन मेरा ख्याल है हिंदुस्तान में शुरू हुआ और फिर यहां से सब जगह फैला। ये हमको पता है कि इट इज थ्रू बुद्धिज्म के शुगर केन चाइना पहुंची, चाइनीज ने उसका कल्टीवेशन करना सीखा और उन्होंने ग्रेनुलर शुगर बनाना सीखा और वो ग्रेनुलर शुगर दानेदार चीनी वो चीन से वापस हिंदुस्तान आई और हम उसे चीनी कहते हैं और इसलिए चीनी कहते हैं कि वो चीन से आई, यहां से शुगर केन गया वहां से चीनी बनकर लौटा। यहां से अरब ट्रेडर्स के जरिए के थ्रू शुगर केन इजिप्ट पहुंचा, इजिप्शियंस ने वो टेक्निक डेवलप की जिसमें वो फुल्ली सैचुरेटेड सोल्यूशन शुगर केन का बनाते थे और उसको मिट्टी के जार में भर के उसमें एक धागा लटका के रख दिया करते थे और वो महीनों रखा रहता था और धीरे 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 ओवर दिस लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम अगर आप उसको हिलाएं नहीं तो वो शुगर के सारे क्रिस्टल्स बन जाते थे और वो धागे पर चिपक जाते थे। फिर वो टेराकोटा के जार को तोड़ लेते थे और उसमें से वो एक पेंसिल निकाल लेते थे और उसको क्रश करते थे तो वो क्रिस्टल्स अलग हो जाते थे। वो लोग खाना खाने के बाद ये क्रिस्टल्स खाते थे एज अ माउथ फ्रेशनर और हम लोगों ने भी बनाना सीखा और हम उसे मिस्री कहते हैं क्योंकि वो मिस्र से आई है। मिस्र और मिश्र इज द हिंदी नेम इन हिंदी और पर्शियन में और अरेबिक में और उर्दू में उसे मिस्र कहते हैं। तो वो यहां से वहां गन्ना गया और वहां से मिस्री बन के लौटा। अब आप क्या करेंगे, गन्ना तो हमारा है मिस्री हम नहीं छुएंगे, गन्ना तो हमारा है चीनी हम इस्तेमाल नहीं करेंगे और चीनी हम दुनिया भर में वन ऑफ द लार्जेस्ट एक्सपोर्टर्स ऑफ शुगर हैं तो हमको बंद कर देनी चाहिए कि वो तो चीन से आई थी।
तो ये हमारा आपका जो झगड़ा है ये बड़ा कॉम्प्लेक्स झगड़ा है, और टुवर्ड्स द एंड ऑफ माय प्रेजेंटेशन मैं उसके बारे में कुछ बात करूंगा। अगर आप नॉर्थ इंडिया के, मुझे पता नहीं बंगाल में ये होता है, होता होगा किसी शक्ल में, लेकिन नॉर्थ इंडिया में, दिल्ली में, यहाँ वहाँ तो ये बहुत होता है। अगर आप किसी भी नॉर्थ इंडियन रेस्टोरेंट में जाएं, स्पेशली जो बड़े शहर हैं वहाँ जाएं और आप मेन्यू लेंगे, तो मेन्यू में सबसे ऊपर जो डिशेज हैं उनके आगे, उनके ऊपर एक हेडिंग होती है इंडियन, उसके नीचे नेक्स्ट कैटेगरी होती है साउथ इंडियन। तो इंडियन में कुछ डिशेस की लिस्ट होती है, फिर साउथ इंडियन में कुछ डिशेस की लिस्ट होती है, उसके बाद होता है मुगलई, उसके बाद होता है चाइनीज। ये मिडिल क्लास रेस्टोरेंट्स के अंदर ये आपको चार तरह के खाने मिलते हैं। तो मैं एक ऐसे रेस्टोरेंट में गया हुआ था, वो मेन्यू, वन ऑफ द फर्स्ट टाइम जब मैंने ये नोटिस, ये लिस्टिंग नोटिस की, ये कैटेगरीज, तो मैंने मैनेजर के पास गया, मैंने कहा ये इंडियन क्या होता है, तो उसने कहा वेजिटेरियन। तो मैंने कहा क्यों, इंडियंस वेजिटेरियन होते हैं? कहने लगा हाँ जी, इंडियन फूड तो वेजिटेरियन होता है। मैंने कहा अच्छा, तो मैंने कहा अच्छा, लेकिन ये जो आपकी जो लिस्ट है इसमें वेजिटेबल्स तो कहीं है ही नहीं, इसमें पनीर भुजिया है, इसमें शाही पनीर है, इसमें पनीर आलू है, इसमें पनीर शिमला मिर्च है, एसेट्रा एसेट्रा एसेट्रा, और इसमें पनीर मशरूम है। तो अब इसमें आलू वेजिटेबल नहीं है, आलू इज अ स्टेम, मशरूम इज अ फंगस, और पनीर इज अ मिल्क प्रोड्यूस, वेजिटेबल्स कहाँ है इसमें? नहीं नहीं सर, वो मिक्स वेजिटेबल है ना, मिक्स वेजिटेबल में नॉर्मली मटर होता है, कैप्सिकम के पीसेस होते हैं, गाजर होती है, और फ्रेंच बीन होती है। ये चार मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, इनमें से कोई भी हिंदुस्तानी नहीं, नॉट वन। इंडियन वेजिटेबल्स आपको किसी रेस्टोरेंट के इंडियन सेक्शन, मेन्यू का जो इंडियन सेक्शन होता है उसमें नहीं मिलेगी। बिटर गोर्ड इंडियन है, कोई रेस्टोरेंट सर्व नहीं करता। टिंडा इंडियन है, कोई रेस्टोरेंट सर्व नहीं करता। तुरई इंडियन नहीं है, लेकिन बहुत कॉमनली इस्तेमाल होती है हिंदुस्तान में, वाइल्ड हुआ करती थी। ये जो कल्टीवेटेड वैरायटी है ये अफ्रीका से आई है, जो आप सब जगह बिकती है, वो भी किसी रेस्टोरेंट में नहीं मिलती। आप एक्चुअली देखिएगा, देर आर नो वेजिटेबल्स। मटर इंग्लैंड से आया है, कैबेज इंग्लैंड से आई है, कॉलीफ्लावर फ्रांस से आया है, ये जिन सार बीन्स, फ्रेंच बीन्स, दे हैव नथिंग टू डू विथ फ्रांस, वो अफ्रीका से आई है, जस्ट एज शिमला मिर्च हैज नथिंग टू डू विथ शिमला। Probably हिंदुस्तान में वो पहाड़ पे शायद पहली बार बोई गई होगी, वहां से तो इसलिए लोग शिमला मिर्च कहने लगे, पर वो एक्चुअली तो साउथ अमेरिका से। सो जो इंडियन है, एक तो ये एब्सोल्युटली रॉन्ग आइडिया कि इंडियन फूड वेजिटेरियन होता है, बिकॉज आई हैव अ सीरियस प्रॉब्लम विद What is Indian food? और कौन तय करेगा कि ये फूड इंडियन है और बाकी फूड इंडियन नहीं? चिकन मोमो और पोर्क का मोमो और मटन का मोमो, ये इंडियन नहीं है। नॉर्थ ईस्ट की 7 स्टेट्स के लोग वो खाते हैं इन सम शेप और दी अदर, वो इंडियन खाना नहीं। और जिसको हम इंडियन खाना कह रहे हैं उसमें कुछ भी इंडियन नहीं है। पनीर को लेके, दिस माइट इंटरेस्ट यू, पनीर को लेके बंगाल और उड़ीसा में बहुत झगड़े हुए हैं, बट स्पेशली रसगुल्ला को लेके।
पर सीरियसली जरा इन्वेस्टिगेट करें आप, कॉटेज चीज इज नॉट इंडियन, इट वॉज इंट्रोड्यूस टू इंडिया बाय द पोर्चुगीज, और दिल्ली में टिल इंडिया बिकेम इंडिपेंडेंट एंड पार्टीशन जब तक नहीं हुआ, देयर वॉज नो कॉटेज चीज इन दिल्ली। ये जो सिंधी लोग आए हैं कराची से, पाकिस्तान से, वो लोग लेके आए, और वहां ये थ्रू द पोर्चुगीज कनेक्शन पहुंचा था। तो ये जो झगड़ा बंगाल और उड़ीसा में हो रहा था अबाउट द ओनरशिप ऑफ रसोगुल्ला और कि ये हमारे यहाँ का है, वो जब तक था ही नहीं जब तक, क्योंकि हिंदुस्तान में एज पर ट्रेडिशन, क्योंकि ये तो आपको पता है कि कॉटेज चीज बनाने के लिए आपको उसमें कुछ सॉल्ट या नींबू डालना होता है ताकि दूध फट जाए, वो सेपरेटेड मिल्क से बनता है, नहीं कर्डल मिल्क से बनता है, और जो दूध फट जाता था वो हमारे यहाँ इम्प्योर समझा जाता था, तो वो कंज्यूम ही नहीं होता था। हम दूध को पका के खोया बना लेते थे, दूध को उबाल के उससे मलाई अलग कर लेते थे, उससे हम फैट बनाते थे या उससे मिठाइयां बना लेते थे, लेकिन फटे हुए दूध का इस्तेमाल हमारे यहाँ नहीं होता था। ये पोर्चुगीज के आने के बाद हुआ, उससे पहले कोई ट्रेडिशन ही नहीं है हमारे यहाँ। अब इसके ऊपर झगड़ा करते रहे हम कि बंगाली ने पहले बनाया या उड़ीसा ने पहले बनाया। उसमें एक और सवाल भी है कि जिस वक्त पनीर हिंदुस्तान आया उस वक्त क्या बंगाल और उड़ीसा अलग अलग एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स थी, क्या वो अलग रीजन्स क्लियरली आइडेंटिफाइड जैसे आज हैं लिंग्विस्टिक बेसिस पे, डिड दे एग्जिस्ट एट दैट टाइम। So, खाने से ये तमाम चीजें जुड़ी हुई हैं। अब मैं अगली उस पर आ रहा हूँ, जैसे इसी रेस्टोरेंट में जिसे साउथ इंडियन कहा जाता है, अगर आप लोग गए हैं इनमें किसी रेस्टोरेंट में तो आपको पता होगा कि साउथ इंडियन में इडली मिलती है, मेदू वड़ा मिलता है, दाल वड़ा मिलता है, उत्तपम मिलता है, डोसा मिलता है। किसी भी सेल्फ रेस्पेक्टिंग साउथ इंडियन हाउस होल्ड में दिस इज नॉट मील, ये सब स्नैक्स है। मसाला डोसा तो किसी घर में बनता ही नहीं है, ये तो रेस्टोरेंट वालों का इन्वेंशन है, प्लेन डोसे खाए जाते हैं, और दीज आर ऑल स्नैक्स। डोसा इडली ये ब्रेकफास्ट में खाया जाता है। इसमें मील क्या है, यू गो टू अ साउथ इंडियन रेस्टोरेंट और साउथ इंडिया के केरला, आंध्रा, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु, इनमें कहीं चले जाइए और मील टाइम पे, लंच या डिनर के टाइम पे जाइए, आपको एक प्रॉपर थाली मिलती है, उसमें तीन चार तरह की कुछ सब्जियां होंगी, दालें होंगी, पिकल होगा, दही होगा, कुछ मीठा होगा, राइस होगा, पूरी होगी, रोटी होगी, चपाती होगी, बेसिकली राइस होगा, और आप चाहें तो रोटी रोटी या पूरी ले सकते हैं। ये इनमें से किसी रेस्टोरेंट के अंदर सर्व नहीं होता। जिसको ये साउथ इंडियन फूड के नाम से सर्व कर रहे हैं वो स्नैक्स, दिस इज द लेवल ऑफ इग्नोरेंस एंड एरोगेंस। हम तय करेंगे कि साउथ इंडियन खाना क्या है। और तीसरी कैटेगरी मुगलई। मुगलई एक्चुअली लिंग्विस्टिकली गलत है, मुगल से मुगलिया बनता है, मुगलई कुछ नहीं होता, और उसमें जो खाना है वो न तो इंडियन लिस्ट में होता है न साउथ इंडियन में होता है। वैसे इंसिडेंटली साउथ इंडिया क्या इंडिया में नहीं, इफ यू आर गोइंग टू हैव कैटेगरी ऑफ फूड कॉल्ड इंडियन फूड, उसमें सिर्फ नॉर्थ इंडिया के वेजिटेरियंस का खाना क्यों है?
उसमें माछेर झोल क्यों नहीं, वो इंडियन फूड है, वो बांग्लादेश में भी खाया जाता है, पर वो तो असेंशियली तो बिकॉज बांग्लादेश वॉज क्रिएटेड इन 1971, ये इस टेरिटरी का खाना है। तबक मास इंडियन खाने में क्यों नहीं है, रिश्ता क्यों नहीं है, गुश्ताबा क्यों नहीं है, जो दिल्ली के और नॉर्थ इंडिया के रेस्टोरेंट में जो नॉर्थ इंडियन खाने जो इंडियन खाने के नाम पे बिकता है उसमें गुजराती खाना क्यों नहीं है, राजस्थान का लाल मांस और सफेद मांस क्यों नहीं, ये सब भी तो नॉर्थ इंडिया का खाना है, लेकिन हम ये तय कर रहे हैं, हम बताएंगे कि ये हिंदुस्तानी खाना है, बाकी सब हिंदुस्तानी खाना है, राजस्थानी खाना हिंदुस्तानी खाना नहीं है, गुजरात का खाना हिंदुस्तानी खाना नहीं है, बंगाल का खाना हिंदुस्तानी खाना नहीं है, उड़ीसा का खाना हिंदुस्तानी, तो हिंदुस्तानी खाना कौन सा है, सिर्फ नॉर्थ, सिर्फ यूपी के वेजिटेरियंस का, यूपी और दिल्ली के वेजिटेरियंस का खाना हिंदुस्तानी खाना है, इसमें ढोकला क्यों नहीं है, इसमें पोहा क्यों नहीं है, और इसी को आप एक्सटेंड करके आपने ये एक कैटेगरी क्रिएट कर दी मुगलई। इस सब कॉन्टिनेंट के बाहर कोई इस खाने को नहीं खाता, जहां से मुगल्स आए थे उज़्बेकिस्तान से, वहां के खानों, वहां इस खाने का कोई ट्रेस नहीं मिलेगा। आई हैव ट्रेवल देयर, वो खाना हमारे खानों से बिल्कुल अलग है, टोटल यू विल नॉट रिकॉग्नाइज इट। इट स्टार्टेड वहां से, कुछ शुरू हुआ था, वो यहां आया और यहां आके हमने उसके साथ जो खेल किया वो हमने किया, वो हिंदुस्तान में हुआ। दुनिया में कहीं भी मसाले को भूनने का काम नहीं होता, आई डोंट नो व्हाट इज द वर्ड फॉर भुनाई इन बंगला, सो हम पहले कुकिंग ऑयल को गर्म करते हैं, फिर उसमें प्याज डालते हैं, उसको हल्के हल्के फ्राई करते हैं, फिर उसमें मसाले डाल के फ्राई करते हैं, फिर अगर हमको मीट डालना है तो मीट डाल के फ्राई करते हैं, नहीं तो जो वेजिटेबल्स हैं उनको डाल के फ्राई करते हैं, फिर हम पानी डालते हैं और उसको दम पे रख देते हैं गलने के लिए। ये भूनने की जो प्रोसेस है स्टेजेस में, ये इंडियन है, ये दुनिया में कहीं नहीं होती, एंड इट इज दिस दैट एड्स टेस्ट एंड फ्रेग्रेंस एंड बॉडी टू अवर फूड। पूरे सेंट्रल एशिया में भुनाई नहीं होती है, वो मीट को मैरिनेट करते हैं और तंदूर में रखते हैं, वहां से आप आएंगे अफगानिस्तान में कुछ थोड़ा बहुत मसालों के साथ कुछ ज्यादा काम किया जाता है, लेकिन मसाले जितने हम इस्तेमाल करते हैं उससे बहुत कम इस्तेमाल करते हैं, और जितने तरीके से हम मसाले इस्तेमाल करते हैं दुनिया में कोई नहीं। ये हमारे खाने की फिनोमिनल रिचनेस है, लेकिन हमने तय कर लिया है कि ये हिंदुस्तानी खाना है, और उस हिंदुस्तानी खाने में आप देखेंगे कि रोटी चावल नहीं होते, क्योंकि दिल्ली में, वेस्ट यूपी में, हरियाणा में चावल बहुत कम खाए जाते हैं, और ये वो मुल्क है जिसमें ओवरवेलमिंग मेजोरिटी राइस ईटिंग है, लेकिन आपने जो इंडियन खानों की लिस्ट बनाई है उसमें चावल तो ऐसे ही एक पासिंग रेफरेंस है, फुटनोट है। दिस इज अ कंट्री वेयर ओवरवेलमिंग मेजोरिटी ऑफ द पॉपुलेशन आर मीट ईटर्स एंड हैव ऑलवेज बीन मीट ईटर्स, और वहां पे आपने वेजिटेरियन खाने को आपने इंडियन खाना बना दिया, कि हिंदुस्तानी खाना तो वेजिटेरियन होता है। दिस इज वी डोंट हैव द टाइम फॉर इट एंड दिस इज नॉट द टॉपिक जिस पे आज हमको बात करनी थी, पर आप चाहें तो कभी डिस्ट्रिक्ट बाय डिस्ट्रिक्ट आप जस्ट थिंक ऑफ बिगिनिंग फ्रॉम द वेस्ट कोस्ट
गुजरात के एंड कमिंग बैक ऑल द वे टू द ईस्ट कोस्ट बंगाल. इसको उन सारे बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट्स को क्रॉस कीजिए और देखिए कि वहां के लोग क्या खाते हैं. ऑल अलोंग अवर कोस्ट ये लोग समुंदर से अपना खाना लेते हैं, नॉट ओनली फिश बट ऑल काइंड ऑफ सी क्रीचर्स आर देयर फूड एंड ऑल दिस इज मीट. और ये सब लोग राइस ईटर्स. और लार्ज पॉपुलेशन ऑफ दोस जो सी के साथ नहीं रहते, कश्मीर प्राइमरली राइस ईटर्स, ओवरवेलमिंगली राइस ईटर्स, हिमाचल राइस ईटर्स, गढ़वाल उत्तराखंड राइस ईटर्स, बंगाल आप जानते हैं, असम नॉर्थ ईस्ट के सारे स्टेट्स प्राइमरली राइस ईटर्स, उड़ीसा राइस ईटर, आंध्रा प्राइमरली राइस ईटर, केरला तमिलनाडु कर्नाटका राइस ईटर्स, महाराष्ट्र में कुछ डिवीजन है लेकिन वहां पर भी राइस इज द प्रिंसिपल. फिर तो अब क्या बचता है, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान और ईस्ट यूपी, सेंट्रल एंड वेस्ट यूपी, ये और हरियाणा, ये जगह है सिर्फ जो रोटी खाने वालों की है. लेकिन हमने जो पूरा डिस्कोर्स बनाया है वो हमने इसको वेजिटेरियन बनाया है. इस पूरे मुल्क की पॉपुलेशन का 70% से ज्यादा मीट ईटर और हमने इसको वेजिटेरियन डिस्कोर्स बनाया हुआ है. तो मेरा सबमिशन यह है कि इन तमाम सवालों के बारे में सीरियसली, इन तमाम सवालों को, ये जो पोजीशंस बनाई गई हैं, ये जो आइडिया ऑफ इंडिया क्रिएट किया जा रहा है, इसको क्वेश्चन करने की जरूरत है और इसको डिमोलिश करने की जरूरत है, क्योंकि ये झूठा है. और इस झूठ से एक पॉलिटिक्स निकलती है, क्योंकि थीसिस यह है कि हम क्योंकि वेजिटेरियन हैं इसलिए हम पीस लविंग हैं. ये इससे ज्यादा अनसाइंटिफिक कुछ हो नहीं सकता, जिसकी कोई बेसिस नहीं है कि आप जो खाना खाते हैं आप वैसे ही हो जाते हैं. मेरा ख्याल है इन लोगों ने कभी मस्त हाथी नहीं देखा है, वो वेजिटेरियन होता है. और गुजरात के दंगों में जो मारे गए थे उनकी ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी मीट ईटर्स की थी और जो मारने वाले थे उनकी ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी सो कॉल्ड वेजिटेरियंस थे. तो आप जो खाते हैं उससे ये तय नहीं होता कि आप, कि अगर आप आप वेजिटेबल्स खा रहे हैं तो आप पीस लविंग हो जाएंगे और अगर आप मीट खा रहे हैं तो आप लोगों का खून करते हैं. Because if this was true, then Jains should not be joining the Indian Army, and they should not be joining any army. They should not be joining the security forces at all. Why do these people who are primarily vegetarian and therefore, in with an inverted comma, therefore peaceful, to wo fauj mein kyun jaate hain? फौज में तो आप जाएंगे तो युद्ध होगा तो आपको तो लोगों को मारना पड़ेगा, खून बहाना पड़ेगा, तो शांति प्रिय लोगों को तो नहीं जाना चाहिए फौज में. तो ये बहुत सारी फॉल्स आइडियाज क्रिएट किए जा रहे हैं अराउंड द इश्यूज ऑफ कल्चर आइडेंटिटी और उनको रॉन्गली इंटरप्रेट करके.
I think it's time that we begin to seriously question this. ये जो गलत ज्ञान हमको दिया जा रहा है और जिसके सहारे कहा जा रहा है कि हम विश्व गुरु हैं, तो ये जो विश्व गुरु हैं ये कितने अज्ञानी हैं, ये हमको एक्सपोज करने की जरूरत है. थैंक यू वेरी मच.